कब तक घर में प्लास्टिक के खाली डब्बियों को इकट्ठा करते रहेंगे, जब हम इनसे ढेर सारे पैसे बचा सकते हैं और घर के और किचन के ढेर सारे कामों को आसान कर सकते हैं। तो ये जो प्लास्टिक की डब्बियां आपके घर में आती है, डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में आती हैं, जिसका एक नया उपयोग आपको बताते हैं। दोस्तों, आपको एक फॉक ले लेना है और ये जो डब्बियां हमारे घर में आती हैं प्लास्टिक की, इनमें आपको छोटे छोटे होल्स कर लेने हैं। ये हमने फॉक की मदद से किचन के अंदर गैस के ऊपर आप देख सकते हैं कितनी आसानी से छोटे छोटे फॉक की मदद से हमने ऐसे इसमें स्पेस बना लिया है। अब आपको क्या करना होगा दोस्तों, ये डब्बियाँ जितनी भी हों आपको सारी की सारी यूटिलाइज कर लेनी है, क्योंकि हर एक डब्बी का हर एक बेहतर उपयोग होने वाला है।